ആം ആദ്മി പാർട്ടി ഒരു ചെറിയ രാഷ്ട്രീയ പ്രസ്ഥാനമാണ് ആം ആദ്മിയെ ഇല്ലാതാക്കാൻ പ്രധാനമന്ത്രി പൂർണ്ണമായും ശ്രമിച്ചു ഒരേ സമയം പാർട്ടിയുടെ പ്രധാനപ്പെട്ട നേതാക്കളെയാണ് ജയിലിൽ അയച്ചത് അരവിന്ദ് കെജ്രിവാൾ മനീഷ് സിസോദിയ സഞ്ജയ് സിംഗ് സത്യേന്ദർ ജെയിൻ എന്നിവരെ ജയിലിലാക്കി വലിയ രാഷ്ട്രീയ പ്രസ്ഥാനങ്ങളുടെ പോലും പ്രധാനപ്പെട്ട നാല് നേതാക്കൾ ജയിലിൽ പോയാൽ പാർട്ടി തന്നെ ഇല്ലാതാകും ആം ആദ്മി ഇല്ലാതാകുമെന്ന് കരുതിയാണ് നാല് നേതാക്കളെ അദ്ദേഹം ജയിലിൽ അയച്ചത് पक्ष पार्टी आशयम श्रमिकवो दोस्तों हमारी आम आदमी पार्टी एक छोटी सी पार्टी है दो राज्यों के अंदर है अभी दस साल पुरानी पार्टी है हमारी पार्टी को कुचलने में खत्म करने में प्रधानमंत्री जी ने कोई कसर नहीं छोड़ी एक साथ हमारी पार्टी के चार टॉप के नेता जेल भेज दिए एक साथ अरविंद केजरीवाल मनीष सिसोदिया संजय सिंह सतेंद्र जैन बड़ी बड़ी पार्टियों के अगर चार टॉप के नेता जेल चले जाएं पार्टी खत्म हो जाती आम आदमी पार्टी के चार टॉप के नेता इन्होंने जेल भेज दिया उन्होंने सोचा कि पार्टी खत्म हो जाएगी लेकिन ये पार्टी नहीं है ये एक सोच है जितना ये खत्म करना चाहते हैं उतना ये बढ़ती जाती है उतना ये बढ़ती जाती है प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं मैं भ्रष्टाचार से लड़ रहा हूं देश के सबसे बड़े चोर उचक्के और डकैतों को उन्होंने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया मैं मोदी जी को कहना चाहता हूं भ्रष्टाचार से अगर लड़ाई लड़नी है तो केजरीवाल से सीखो <गण> प्रधानमंत्री जी भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई केजरीवाल ने लड़ी है केजरीवाल को क्यों गिरफ्तार किया केजरीवाल को गिरफ्तार करके उन्होंने एक मैसेज दिया है सारे देश को कि अगर मैं केजरीवाल को गिरफ्तार कर सकता हूं तो किसी को भी गिरफ्तार कर सकता हूं किसी कोई केस नहीं होगा कोई मामला नहीं होगा तब भी मैं तुमको गिरफ्तार कर सकता हूं एक बेहद खतरनाक मिशन चालू किया हुआ है प्रधानमंत्री जी ने बहुत ही खतरनाक देशवासियों को यह समझने की अब जब मैं बोलने जा रहा हूं समझने की जरूरत है उस मिशन का नाम है वन नेशन वन लीडर मैं सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं उन्होंने किस दिन दिए हैं एक एक दिन में 24 घंटे हैं मैं एक दिन में 24 में से 36 घंटे काम करूंगा पूरे देश भर में घूमूंगा इस तानाशाही को रोकने के लिए दोस्तों जितनी मेरे अंदर ताकत है मैं मेरा सब कुछ कुर्बान है देश के लिए मेरा तन मन धन सब कुछ कुर्बान है मेरे देश के लिए मेरे खून का एक एक कतरा मेरे देश के लिए मेरे शरीर का एक एक कतरा मेरी जिंदगी का एक एक पल मेरे देश के लिए मेरे देश को बचाने के लिए मैं पूरे देश में जाऊंगा